بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میرا نام امیر حمزہ ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں لرننگ ود امیر حمزہ. آج کا ہمارا دوسرا لیکچر ہے میتھ 100 کا. اس سے پہلے لیکچر میں نے انٹروڈکشن دیا تھا اپنا بھی اور اپنے چینل کا بھی, اور آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ کیسے میں میتھ 100 کے لیکچرز بناؤں گا, ٹاپک وائز لیکچرز بنا رہا ہوں. تو آج کا ہمارا دوسرا ٹاپک ہے, ٹاپک نمبر 2, فنکشنز اینڈ کوارڈریٹکس. تو فنکشنز اور کوارڈریٹکس کے بارے میں آج پڑھیں گے. تھوڑا سا یہ لمبا ٹاپک ہوگا, میں 15 سے 20 منٹ کی ویڈیو بناؤں گا, اس میں کوسچنز بھی سالو کروں گا. ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا. آپ لوگوں سے یہی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو اسکپ نہ کیجیے گا, اینڈ تک دیکھیے گا. ساری چیزیں آپ لوگوں کو انشاءاللہ آسانی کے ساتھ سمجھ آ جائیں گی. اور آپ لوگوں سے ایک اور ریکویسٹ ہے, چینل پر نیو ہے تو جلدی سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو سب سے پہلے میری ویڈیوز مل جائیں. اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے. سو سب سے پہلے اسٹارٹ کرتے ہیں فنکشن سے. تو فنکشنس کے لیے بتاتا چلوں کہ کچھ فنکشنس کیا ہوتا ہے. ایک میپنگ بٹوین ٹو سیٹس اے اینڈ بی از سمپلی اے رول فار ریلیٹنگ ایلیمنٹس آف ون سیٹ ٹو دا ادر. ایک سیٹ کو دوسرے سیٹ کے ساتھ ریلیٹ کرنا, یہ ہمارے پاس میپنگ کہلاتا ہے. فنکشنز میں میپنگ بہت ہی امپورٹنٹ ہوتی ہے. اس میں بہت سارے ریلیشن آ جاتے ہیں. جو میپنگ ہوتی ہے اس کو ہم ریلیشنز کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ریلیشنز. اب یہاں پہ جو ہم بات کریں گے وہ ریلیشنز کی کریں گے, ٹھیک ہے. بہت ساری ٹائپس ہیں ہمارے پاس ریلیشنز کی, تو ان کو تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں. سب سے پہلی جو ٹائپ ہے اس کو پہلے ایکسپلین کریں گے, ون ون ریلیشن. ون ون ریلیشن. اب ون ون ریلیشن کی ایگزامپل دوں گا تو آپ لوگوں کو ایزیلی سمجھ میں آ جائے گا. ون ٹو تھری, یہ ہمارے پاس ایک سیٹ ہے, اور ایک سیٹ ہے ہمارے پاس یہ 4 5 6. اب ون ون ریلیشن کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ سیٹ اے کا پہلا ایلیمنٹ پہلے کے ساتھ ریلیٹ کر رہا ہے, دوسرے کا ریلیشن دوسرے کے ساتھ ہے, تیسرے کا ریلیشن تیسرے کے ساتھ ہے. یعنی کہ ہر ایک ایلیمنٹ کا ریلیشن دوسرے سیٹ کے ایک ہی ایلیمنٹ کے ساتھ اس کا ریلیشن ہو. تو اس طرح کے جو ریلیشن ہوتے ہیں اس میں کیا ہوتا ہے, اس کو ہم کہتے ہیں ون ون ریلیشن. یعنی کہ اس طرح کے ریلیشن جو کہ ایک ایلیمنٹ کا دوسرے سیٹ کے ایک ہی ایلیمنٹ کے ساتھ ریلیشن ہو, ایک ہی ایلیمنٹ کے ساتھ وہ مل رہا ہو, اس کو کہتے ہیں ون ون ریلیشن. اسی طرح اس کی دوسری ٹائپ جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے مینی ریلیشن. اس میں کیا ہوتا ہے, فرض کریں 1 2 3 یہ میں نے نمبر لیے, 4 5 6 یہ میں نے لے لیے, ٹھیک ہے. اب اس میں کیا ہوگا, مینی ٹو مینی, پہلے کا اس کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, اس کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, اور اس کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, 2 کا اس کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, اور اس کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, 3 کا اس کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, اور اس کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. اس کا مطلب کیا ہے کہ بہت سارے نمبرز مل کر ریلیشن بنا دیتے ہیں. جیسے 1 کا 4 کے ساتھ ہے, 5 کے ساتھ ہے, 6 کے ساتھ ریلیشن بن رہا ہے, اسی طرح 4 کا 1 اور 3 کے ساتھ بن رہا ہے. یعنی کہ ہر نمبر کا ریلیشن کسی دوسرے نمبر کے ساتھ زیادہ بار ہو اس کو کہتے ہیں مینی ٹو مینی ریلیشن. یعنی کہ ایک نمبر دوسرے نمبر کے ساتھ جو ریلیٹ کر رہا ہے وہ بہت زیادہ بار کر رہا ہے, اس کو کہتے ہوتے ہیں ہم مینی ٹو مینی ریلیشن. اس کے بعد آ جاتا ہے ہمارے پاس جو نیکسٹ تیسرا ہوتا ہے, اس کو ہم کہتے ہیں مینی ٹو ون ریلیشن. یہ تھوڑا سا بتانے کے بعد آپ کے کوسچنس پہ بھی چلوں گا, ان کو بھی تھوڑا سا ایکسپلین کروں گا, بتاؤں گا کہ وہ کوسچنس بھی کیسے کریں. تو اس کے بارے میں بتا دیتا ہوں مینی ٹو ون کے بارے میں. 1 2 3 آپ کے پاس کوئی بھی ایگزامپل ہو سکتی ہے. تو اس میں یہ ہوگا, ایک ہمارا جو پہلا سیٹ ہوگا اس کا صرف ایک کے ساتھ ریلیشن ہوگا, لیکن جو دوسرا سیٹ ہے اس کا زیادہ کے ساتھ ریلیشن ہو سکتا ہے. اس کو کہتے ہیں مینی ٹو ون ریلیشن. یعنی کہ دیکھتے ہیں, پھر سے آپ کو بتا دیتا ہوں, ہمارے پاس جو 5 فار ایگزامپل ہمارے پاس 5 ہے, اس کا ریلیشن 2 کے ساتھ بھی آ رہا ہے اور 3 کے ساتھ بھی آ رہا ہے. فار ایگزامپل 6 ہے, اس کا ریلیشن اس کے ساتھ بھی آ رہا ہے اور اس کے ساتھ بھی آ رہا ہے. تو اس کو کہتے ہیں ہم مینی ٹو ون ریلیشن. یعنی کہ بہت سارے جو سیٹس ہوتے ہیں ان کا ایک کے ساتھ ریلیشن ہوتا ہے, جیسے کہ 1 2 3. اس کو بھی میں اگر اس کے ساتھ کر دوں تو دیکھیں 4 کا ریلیشن کیا ہے, اس کے ساتھ بھی ہے, اس کے ساتھ بھی, اور اس کے ساتھ بھی ہے. تو مینی ٹو ون ریلیشن, ایسے فنکشنز کو کہتے ہیں, ایسے ریلیشنز کو کہتے ہیں. اس کے بعد آ جاتا ہے 1 2 many. اس کا کیا ہوگا, بالکل اس کے الٹ ہو جائے گا. یعنی کہ فار ایگزامپل ہمارے پاس لکھا ہوا ہے 14 and 30, اور ادھر لکھا ہوا ہے ہمارے پاس کچھ لکھے ہوئے ہیں جی پین پینسل, جسٹ آپ کو سمجھانے کے لیے. اس کے بعد رولر, اس کے بعد اسٹک.
अब जो 14 नंबर है उसके पास पेन भी है, पेंसिल भी है, 13 नंबर के पास रूलर भी है और स्टिक भी है, यानी कि एक बंदा इसका रिलेशन दो चीज़ों के साथ आ रहा है, एक बंदा इसका रिलेशन दो चीज़ों के साथ आ रहा है, तो वन टू मैनी, यानी एक बंदा रिलेशन दो के साथ है, तो वन टू मैनी की कंडीशन यहाँ पे सेटिस्फाई होगी। इसके बाद रिलेशंस के बाद हम चलते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसको हम कहते हैं डोमेन। अब फंक्शंस पे आ जाएंगे, डोमेन एंड रेंज ऑफ फंक्शन। तो हम देखते हैं कि डोमेन और रेंज क्या होती है फंक्शंस की, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, काफ़ी दफ़ा इसमें से पेपरों में से क्वेश्चन काफ़ी दफ़ा आए हुए हैं, तो इनको आप गौर से देखिएगा। तो डोमेन और रेंज में आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताता चलूँ, सबसे पहले हमारे पास एक फंक्शन गिवन होता है जिसको हम डिनोट किसके साथ करते हैं, एफ ऑफ एक्स के साथ, इसके साथ किसी भी फंक्शन को हम डिनोट करते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास एक सेट आ जाए, एक सॉरी फंक्शन आ जाए, एक्स प्लस वन डिवाइडेड बाय एक्स माइनस टू, तो इसकी हमने डोमेन एंड रेंज निकालनी है, ठीक है। तो हमारे पास जो एक नंबर लाइन होती है ना, ये माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक होती है, यानी कि इन्फिनाइट, हमें नहीं पता कितने नंबर तक जा रहा है और कहाँ से शुरू हो रहा है, क्योंकि ये इन्फिनाइट नंबर होते हैं। इसके अंदर हमने रह के डोमेन और रेंज निकालनी होती है, ठीक है। यहाँ पे जीरो होता है, इस साइड पे पॉजिटिव नंबर जाते हैं और इस साइड पे नेगेटिव नंबर जाते हैं। तो डोमेन क्या होती है, सबसे पहले डोमेन की डेफिनेशन आपको आनी चाहिए। जो नंबर हम इसके अंदर पुट करते हैं ना, इस फंक्शन के अंदर एक्स की जगह जो नंबर हम पुट करेंगे वो इसकी क्या होगी, डोमेन होगी, ठीक है। जो नंबर इसमें हम पुट करेंगे वो उसकी डोमेन होगी, और जो पुट करने के बाद हमारे पास आंसर आएगा वो उसकी रेंज कहलाएगी। फॉर एग्जाम्पल हमारी डोमेन वो कंसिडर नहीं करती अगर नीचे हमारे पास जीरो बन जाए, फॉर एग्जाम्पल वन बाय जीरो की फॉर्म बन जाए, तो ये हमें नहीं चाहिए, ना तो जीरो बाय जीरो की फॉर्म चाहिए हमें, ना ही वन बाय जीरो की फॉर्म में चाहिए, नीचे हमारे पास जीरो नहीं आना चाहिए, इससे हमें बचना है। अगर मैं यहां पे वन पुट करूं तो हमारे पास आंसर माइनस में आ जाएगा, टू पुट करूं तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, जीरो नीचे। इसका मतलब टू जो होगा वो इसकी डोमेन नहीं होगा, तो मैं क्या लिखूंगा, टू इज नॉट पार्ट ऑफ डोमेन एक्सेप्ट ऑल रियल नंबर, यानी टू को छोड़ के बाकी जो भी इसमें पुट कर लो आपका कोई ना कोई आंसर निकल आएगा एक्सेप्ट टू, तो ये इसकी डोमेन आ जाएगी। टू पुट करने के बाद आपके पास सारे नंबर आंसर में आ सकते हैं, तो ऑल रियल नंबर इसकी क्या आ जाएगी, रेंज आ जाएगी, ठीक है। तो ये आप लोगों को माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक इसकी रेंज आ जाएगी, इसका कुछ भी आंसर आ सकता है, ठीक है, इसके दरमियान में। और आप टू डोमेन में पुट नहीं कर सकते क्योंकि टू पुट करने से हमारे पास नीचे क्या आ जाता है, जीरो आ जाता है। तो ये था डोमेन और रेंज का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट था इसमें, तो ये आप लोगों को मैंने क्लियर कर दिया। उसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट, हमारे पास है ऑपरेशंस ऑन फंक्शंस, जो फंक्शंस के ऊपर हम ऑपरेशंस करते हैं उसके बारे में थोड़ा सा जिक्र आ रहा है, तो देख लेते हैं ऑपरेशंस। ऑन फंक्शन, फंक्शन के ऊपर आप ऑपरेशन कौन कौन से हो सकते हैं, प्लस माइनस मल्टीप्लाई एंड डिवाइड। फॉर एग्जांपल आपके पास दो फंक्शन है, एक एफ ऑफ एक्स है, एक आपके पास है एफ ऑफ जी, तो इसको आप इस तरह भी लिख सकते हो एफ ऑफ एक्स प्लस एफ ऑफ जी, और इसी को आप एफ कॉमन लो और लिख सकते हो एक्स प्लस जी, ये एक फंक्शन। उसके बाद आप इसी तरह यहां पे माइनस भी लिख सकते हो और एफ ऑफ एक्स मल्टीप्लाई एफ ऑफ जी, और इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं एफ कॉमन लेके एक्स मल्टीप्लाई जी, और इसको यूं स्टेरी के साथ भी शो किया जाता है। उसी तरह डिवाइड को हम लिखते हैं एफ ऑफ एक्स डिवाइडेड बाय एफ ऑफ जी, एफ को कॉमन लेके एक्स डिवाइडेड बाय जी भी इसको हम लिख सकते हैं। अब इससे क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व किया जाता है ये मेन चीज है समझने वाली, ठीक है। तो इसको भी थोड़ा सा देख लेता हूं कि इससे क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व किया जाता है। फॉर एग्जांपल आपके पास एक फंक्शन है f ऑफ x इज इक्वल टू x प्लस वन एंड f ऑफ g इज इक्वल टू x माइनस टू, हमें ये चारों परफॉर्म कर रहे हैं, तो सबसे पहले प्लस वाला करता हूं f ऑफ x प्लस g, मतलब दोनों की वैल्यूज को प्लस कर देंगे, x प्लस वन प्लस एक्स माइनस टू, तो ये आ जाएगा x प्लस एक्स टू एक्स माइनस वन, तो ये इसका आंसर आ गया। अब माइनस वाला ऑपरेशन करते हैं, x प्लस वन क्योंकि माइनस है ब्रैकेट में लिखूंगा, साइन चेंज करता होता है माइनस, माइनस एक्स प्लस टू हो जाएगा ये, और ये कट गया, आपके पास आंसर आ गया थ्री। अब मल्टीप्लाई वाला कर लेते हैं, एक्स प्लस वन मल्टीप्लाई एक्स माइनस टू, एक्स को दोनों के साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो एक्स के माइनस टू एक्स प्लस वन एक्स माइनस टू,
एक्स स्क्वेयर माइनस एक्स प्लस माइनस टू, ये इसका आंसर आ गया। उसी तरह हम डिवाइड कर लेंगे एक्स प्लस वन डिवाइड बाय एक्स माइनस टू। तो ये चारों ऑपरेशंस परफॉर्म हो गए हमारे पास इन फंक्शंस में। तो उम्मीद है कि ये फंक्शंस पे जो ऑपरेशंस होते हैं ये आप लोगों को क्लियर हो गए होंगे, इसमें कोई मसला नहीं होगा, बहुत ही आसान है, इसमें कोई ऐसी वैसी चीज़ नहीं है जो आप लोगों को समझ में ना आए। अब हमारे पास मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आ रहा है वो कौन सा आ रहा है उसको देख लेते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हमारे पास आ रहा है वो है हमारे पास क्वाड्रेटिक्स। अब क्वाड्रेटिक क्या होता है, क्वाड्रेटिक इक्वेशंस क्या होती हैं, इसमें क्या क्या चीज़ें यूज होती हैं उसको भी देखेंगे। लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा एक और चीज़ एक्सप्लेन कर लेते हैं। यहाँ पे एक टॉपिक हमारे पास फंक्शंस के रिलेटेड रहता है, तो उसको थोड़ा सा देख लेते हैं हम कि उसको कैसे करना है। तो इसका अगर हमने जी ओ एफ निकालना हो तो वो कैसे निकालेंगे। जी ओ एफ का मतलब होता है पहली जो चीज़ होती है उसको बाहर रखनी है और बाकी दूसरा फंक्शन हमने ले लेना है एफ ऑफ एक्स का। इसी तरह अगर एफ ओ जी हो तो आपने क्या करना है, पहला फंक्शन बाहर रखना है और दूसरे को अंदर पूरा लिख देना है। अब आपने क्या करना है, जी ऑफ एफ ऑफ एक्स की जगह इसकी वैल्यू लिखनी है। एफ ऑफ एक्स की वैल्यू क्या है हमारे पास, एक्स प्लस वन, ठीक हो गया। अब हमारे पास एफ ऑफ जी आ रहा है, एफ ऑफ जी यहां पे भी एक्स, यहां पे जी ऑफ एक्स आ जाएगा, यहां पे क्या आ जाएगा, जी ऑफ एक्स, यहां पे एक्स आएगा, ठीक है। अब हमने जी ऑफ एक्स, अब यहां पे एक्स आ रहा है, एक्स की जगह यहां पे क्या आ रहा है, एक्स प्लस वन, मीन्स के जहां इस फंक्शन में एक्स आएगा उस पूरे की जगह हम क्या पुट करेंगे, एक्स प्लस वन। जैसे कि ये हमारे पास फंक्शन है, इसमें एक्स है तो एक्स की जगह यहां पे वैल्यू इसकी क्या दी हुई है, एक्स प्लस वन, तो एक्स प्लस वन का स्क्वेयर माइनस टू। ये देखें एक्स की जगह मैंने इसकी ये वाली वैल्यू पुट किया, अभी इसका स्क्वायर ओपन करेंगे तो आंसर इसका आ जाएगा प्लस वन माइनस टू। तो ये वाला इसका आंसर आ जाएगा प्लस माइनस करने के बाद। अगर इसको लिया जाए एफ ऑफ जी को, एफ इंटू जी ऑफ एक्स को, तो हमारे पास क्या आएगा, एफ जी ऑफ एक्स की जगह इसकी वैल्यू एक्स स्क्वायर माइनस टू, ठीक हो गया। अब हमारे पास एफ ऑफ एक्स क्या है, एफ ऑफ एक्स में एक्स की जगह अब ये चीज आ रही है, तो इसका मतलब एक्स की जगह पूरे की जगह अब ये पूरा फंक्शन आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस टू प्लस वन, आंसर आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस वन। तो ये हमारे पास आ जाएगा एफ ओ जी और जी ओ एफ। अगर इस तरह के फंक्शंस आ जाएं तो आप लोगों ने इस तरह से इसको सॉल्व करना है। उसके बाद लास्ट में आ जाते हैं क्वाड्रेटिक्स पे। क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जिक्र आया यहां पे और इसको देख लेते हैं क्वाड्रेटिक्स। सबसे पहले क्वाड्रेटिक इक्वेशन की बात कर लेता हूँ, क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होती है और इसको कैसे सॉल्व किया जाता है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन ऐसी इक्वेशन होती है जिसमें वेरिएबल की ज्यादा से ज्यादा पावर दो हो, हायर पावर क्या हो, बड़ी पावर दो हो, उसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन कहते हैं। और ये इस फॉर्म में होती है, ए एक्स स्क्वेयर प्लस बी एक्स प्लस सी इज इक्वल टू जीरो। सबसे बड़ी पावर टू है तो इसका मतलब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। फॉर एग्जाम्पल एक्स स्क्वेयर प्लस टू एक्स प्लस वन, ये एग्जाम्पल है हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन की। तो उम्मीद है कि आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन का पता चल गया होगा। उसके बाद इसको सॉल्व करने का एक मेथड होता है जिसको कहते हैं क्वाड्रेटिक फार्मूला। तो उस फार्मूले के साथ इसको कैसे सॉल्व करेंगे ये भी आप लोगों को यहाँ पे बता देता हूँ, ठीक है। दो मेथड होते हैं, एक क्वाड्रेटिक फार्मूले से इसको सॉल्व करते होते हैं और एक फैक्टर बना के इसको सॉल्व करते होते हैं। फैक्टर वाला तो आसान मेथड है, ठीक है, मिड टर्म को ब्रेक किया जाता है। जैसे कि 2x है तो इसको ब्रेक कर लिया हमने, प्लस एक्स प्लस एक्स दोबारा से ऐड हो के क्या हो जाएगा ये 2x, और दो दो के जोड़े बना लेते हैं हम ये और ये, पहले दोनों में से x कॉमन आया बाकी बचेगा यहाँ पे एक एक्स प्लस ये कॉमन चला गया तो इसकी जगह 1, यहाँ से कुछ भी नहीं कॉमन आ रहा तो प्लस 1 कॉमन लेंगे, बाकी बचेगा हमारे पास x प्लस 1 विच इज इक्वल टू 0। अब ये और ये सेम आ रहा है, कॉमन ले लिया, यहाँ पे बचेगा x प्लस यहाँ पे बच रहा है 1। तो ये हमारे पास दो इस तरह से आंसर आ जाएंगे। अब क्वाड्रेटिक फार्मूला क्या होता है, क्वाड्रेटिक फार्मूला ये होता है माइनस बी प्लस माइनस बी स्क्वेयर माइनस फोर ए सी डिवाइडेड बाई टू ए। तो ये कैसे सॉल्व करना है, इसमें ये वाली हमने इक्वेशन लेनी है एक्स स्क्वेयर प्लस टू एक्स प्लस वन इक्वल टू जीरो। अब इसके साथ अगर कंपेयर किया जाए तो ए बी सी की वैल्यूज आपको आसानी से पता चलती है, इसके साथ कुछ भी नहीं है तो इसका मतलब वन है, तो ए की वैल्यू आ जाएगी वन, दूसरे के साथ जो भी होगा वो बी की वैल्यू होगी और तीसरे के साथ जो भी होगा वो सी की वैल्यू होगी। अब इसमें डायरेक्ट हम क्या करेंगे, वैल्यूज पुट करेंगे, माइनस बी प्लस माइनस बी का स्क्वेयर मीन्स टू का स्क्वेयर माइनस फोर, ए की जगह ए की वैल्यू, सी की जगह सी की वैल्यू, टू इंटू वन, माइनस टू प्लस माइनस टू का स्क्वेयर आ जाएगा फोर माइनस फोर। तो यहाँ पे अब आ गया हमारे पास माइनस टू डिवाइडेड बाई टू और ये तो जीरो हो जाएगा तो इसको नहीं लिखेंगे, टू का टेबल इस पे जा रहा है टू टाइम वन टाइम, तो हमारे पास आंसर क्या आ गया वन, ठीक है, क्योंकि प्लस माइनस में था तो इसको एक दफा प्लस जीरो में रखा तो माइनस वन और दूसरे में रखेंगे तो माइनस, बिल्कुल देखें इसी तरह आंसर इसका भी आएगा एक्स प्लस वन इक्वल टू जीरो
एक्स की वैल्यू यहाँ से वन आ जाएगी माइनस वन, इसी तरह यहाँ से माइनस वन। तो दो आंसर देखें बिल्कुल सेम, किसी मेथड से इसको मल्टीप्लाई करें तो इसका आंसर सेम ही आएगा। ये था हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब इसको आगे कुछ और चीज़ें भी यूज़ हो रही हैं जिनको हम देखेंगे, जिसको कहते हैं डिस्क्रिमिनेंट। अब डिस्क्रिमिनेंट क्या होता है उसको थोड़ा सा देख लेते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसमें से भी आपका शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन बन सकता है तो उसको भी देख लेते हैं। उसको इन शॉर्ट हम कहते हैं डिस्क। जहाँ पे डिस्क यूज हुआ हो आपने फार्मूला लगाना है बी स्केयर माइनस फोर ए सी। ये भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन के ऊपर अप्लाई होता है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन के ऊपर कैसे अप्लाई होगा, मैं इक्वेशन लिखता हूँ, फॉर एग्जांपल वही इक्वेशन लिखता हूँ, एक्स स्केयर प्लस टू एक्स प्लस वन विच इज इक्वल टू जीरो। ए की वैल्यू यहाँ पे वन है, बी की वैल्यू यहाँ पे टू है और सी की वैल्यू यहाँ पे वन है। इसके पहले कुछ कंडीशंस होती हैं, जैसे कि बी स्केयर माइनस फोर ए सी, अगर इसका आंसर आपके पास ग्रेटर देन जीरो आए, ठीक है, तो इसके रूट्स क्या होंगे। यहाँ पे मैं रूट्स लिखूंगा, अगर ग्रेटर देन जीरो हो तो रूट्स क्या होंगे, लेस देन जीरो हो तो रूट्स क्या होंगे, अगर जीरो आंसर आ जाए तो इसके रूट्स क्या होंगे, ये चीज़ें आपको पास पता होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपका आंसर जो है वो जीरो से बड़ा हो, जीरो से बड़ा हो तो इसके जो रूट्स होंगे वो डिस्टिंक्ट होंगे एंड रियल होंगे, ठीक है। अगर आपका लेस देन जीरो आ जाए, लेस देन जीरो में आपके रूट्स जो होंगे नो रियल सॉल्यूशन, नो रियल सॉल्यूशन यानी कि इमेजिनरी आपका आंसर आएगा, आपका माइनस में आंसर आएगा, ठीक है। उसके बाद अगर इक्वल टू जीरो आ जाए तो आपका जो रूट होगा वो रियल सॉल्यूशन आएगा, वो आपका सॉल्यूशन जो भी आएगा वो रियल नंबर की फॉर्म में आएगा, कोई ना कोई नंबर आपके पास आ जाएंगे। अब इस पर अप्लाई करते हैं, अप्लाई करने के बाद बी का स्क्वायर मीन्स टू का स्क्वायर माइनस फोर ए सी, टू का स्क्वायर कितना होता है फोर, माइनस फोर वन सर फोर विच इज इक्वल टू जीरो, कौन सा है ये वाला, तो हम लिखेंगे रूट्स आर रियल। इसी तरह इसकी एक और एग्जांपल ले लेते हैं हम, एक्स स्क्वायर माइनस थ्री एक्स प्लस फाइव, यहां पे टू रख लेता हूं मैं, इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा आप ए की वैल्यू है टू एंड बी की वैल्यू हमारे पास माइनस थ्री एंड सी की वैल्यू हमारे पास फाइव। अब यहाँ पे अब एक और चीज़ आपको बता देता हूँ, अगर आपने ये वाले क्वेश्चंस देखने हैं तो ये जो क्वेश्चंस हैं ये टेंथ क्लास की मैथ में यूज होते हैं, ठीक है, जो आपकी मैट्रिक साइंस टेंथ क्लास है उसमें यूज होते हैं। और आपने मेरे चैनल से वो भी देख लेनी है, अगर आपको उसकी जरूरत है, आपने ये वाली देखनी है तो आपने क्या करना है, एक्सरसाइज 1.1 देख लेनी है टेंथ क्लास की। आपने क्या करना है, मेरी जो चैनल है उसका प्लेलिस्ट खोलनी है टेंथ साइंस की, वहां से आपने एक्सरसाइज 1.1 की वीडियो देखनी है और एक्सरसाइज 2.1 की वीडियो देखनी है। ये दो नोट कर लें, 2.1 एंड 1.1 टेंथ क्लास साइंस की जो प्लेलिस्ट है उसको ओपन करके आप ये वीडियो देख के आपको ये और ज्यादा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें पुट करता हूं माइनस थ्री का स्क्वायर माइनस फोर ए सी, थ्री का स्क्वायर होता है नाइन, फोर टू जर एट, एट फाइव जार आठ को पांच से जरूर दो तो चालीस आता है, तो माइनस इकतीस आपका आंसर है। तो कौन सा आया, लेस देन जीरो, छोटा है ना जीरो से, लेस देन जीरो। तो मैं इसके रूट्स क्या लिखूंगा, नो रियल सॉल्यूशन, नो रियल सॉल्यूशन। तो ये आ जाएगा हमारे पास डिस्क्रिमिनेंट के थ्रू कि हम इस तरह से हम नेचर ऑफ रूट फाइंड करते हैं। ये जो भी हमने किया ये रूट्स की नेचर फाइंड के लिए इस तरह से हम सॉल्व करते हैं। उम्मीद है कि आज का लेक्चर आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। फिर दोबारा से बता देता हूँ, अगर आपने ये वाले दोबारा से देखने हैं तो आप मेरे टेंथ क्लास के लेक्चर्स देख सकते हैं, जिसमें एक्सरसाइज 1.1 का लेक्चर और एक्सरसाइज 2.1 का लेक्चर आप देख सकते हैं, वहां से आप लोगों को बहुत ज़्यादा आसानी के साथ समझ में आ जाएगा। आज का टॉपिक नंबर टू यहाँ पे क्लोज होता है, इसमें आपका जो लेक्चर्स हैं वो क्लियर हो गए होंगे। उम्मीद है कि आप लोगों को ये टॉपिक भी क्लियर होंगे होंगे। अगर आपको इसमें अभी तक कोई मसला है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी मजीद मेरी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको मजीद मेरी नेक्स्ट हर आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके। और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट इंशाल्लाह जो लेक्चर है मेरा वो जल्दी अपलोड कर दूंगा इसके बाद, तो आप लोगों ने वीडियोज़ को देखते रहना है। मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।